सुनो सुनो, ये जो ग्रेट ब्लू हेरॉन है ना, बड़ा ही शानदार चिड़िया है। इसके बारे में जानना जरूरी है। ये बड़ा सा पानी वाला पंछी है। ये नॉर्थ अमेरिकन में रहता है। इसकी लंबी गर्दन, मजबूत चोंच और नीले भूरे पंख देखते ही पहचान जाओगे। पता है, ये 1 मीटर तक लंबा हो सकता है और इसके पंख फैलाओ तो पूरे 1.8 मीटर, मतलब करीब 6 फीट। ये ग्रेट ब्लू हेरॉन कई तरह की चीजें खाता है। मछली, मेंढक, चूहे जैसे छोटे जानवर और कीड़े मकोड़े भी। तालाब, नदी, झील के किनारे घंटों खड़ा रहता है, शिकार का इंतजार करता है। और सुनो, ये अकेला रहना पसंद करता है, मतलब एकदम अकेला। तो अगली बार जब नदी के पास जाओ, इस शानदार पंछी पर नजर रखना। ये ग्रेट ब्लू हेरॉन कुदरत की बेहतरीन कलाकारी है।